तो अगर आपके भी फ़ोन के स्पीकर से जो है आवाज़ नहीं आ रही है तो आप कैसे अपनी प्रॉब्लम सोल्व करेंगे, आज की इस वीडियो में जानेंगे। फ्रेंड देखिए, यहाँ पर अगर आपके जो है फ़ोन में आप कोई वीडियो चलाते हैं, ठीक है, या कोई आप जो है साउंड प्ले करते हैं तो जो है स्पीकर से आवाज़ नहीं आती है, तो अपनी प्रॉब्लम सोल्व करने के लिए आप क्या करेंगे। सबसे पहले तो देखिए आपको बेसिक सेटिंग्स जो है चेक कर लेनी है, जिसके लिए आप सेटिंग्स ओपन करेंगे, साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करेंगे और फ्रेंड देखिए यहाँ से इसको आप जो है ऑन कर लेंगे, ठीक है। यह आपका रिंग मोड में होना चाहिए और ये कुछ सेटिंग्स जैसे कि मैंने करी हुई है, ठीक है, ये आपके ऑफ होनी चाहिए। इस तरीके से यह ऑन कर लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर इस तरीके से आप जो है देख लेंगे। देन आप यहाँ से बैक आएंगे। बैक आने की बात करना क्या है फ्रेंड्स, आपको देखिए अब जैसे कि ऐसा हो सकता है कि कोई ऐप आप चला रहे हैं जैसे कि यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेसबुक, सिर्फ उन्हीं में आवाज़ नहीं आ रही है या फिर सभी में आवाज़ नहीं आ रही है। जैसे कि मान लीजिए इंस्टाग्राम चला रहे हैं, सिर्फ इसी में आवाज़ नहीं आ रही है, तो ऐसे लॉन्ग प्रेस करेंगे, आई बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर क्लिक करके इस तरीके स्टोरेज पे क्लिक करके क्लियर कैश कर देंगे, ठीक है। एंड फ्रेंड्स जो है इंस्टाग्राम को अपडेट कर लेंगे, ठीक है। कोई ग्लिच या बग होगा तो वह फिक्स हो जाता है। लेकिन अगर मान लीजिए आप जो है कोई भी ऐप चलाते हैं या कोई भी वीडियो चला रहे हैं, उसमें आवाज़ नहीं आ रही है, ठीक है, फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ ही नहीं आ रही, तो फिर आप क्या करेंगे। सबसे पहले देखिए दोस्तों, अगर आपने अपने फ़ोन में जो ब्लूटूथ है अगर यह ऑन कर रखा होगा तो आप सिंपली इसको बंद कर देंगे, ठीक है। देन आपको यहाँ पर करना क्या है, अपने फ़ोन को सिंपली एक बार रिस्टार्ट करना है, ठीक है। रिस्टार्ट करने से होता क्या है, कभी कभी जो है इस तरह का इशू आ जाता है, ठीक है, कोई बग की वजह से, ठीक है। तो आप सिंपली इसको एक बार रिस्टार्ट कर लेंगे। रिस्टार्ट करने के बाद फिर आप जो है रीट्राई करेंगे। अगर आपकी प्रॉब्लम भी सोल्व नहीं होती है, देखिए मान लीजिए अगर आपका फ़ोन जो है पानी में गिर गया था, ठीक है, उसके बाद से प्रॉब्लम आ रही है, तो फ्रेंड देखिए आपको जो है थोड़ा वेट करना है। कभी कभी जो है स्पीकर टेम्प्रेरी जो है साउंड नहीं देता है या जो है साउंड काफ़ी कम हो जाता है, ठीक है। तो आप जो है फ़ोन को ड्राई होने दें, ठीक है, और कुछ टाइम बाद रीट्राई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यह सब चीज़ें होती हैं। और आप जो है एक काम और कर सकते हैं कि फ़ोन इस तरीके से फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करेंगे, अपडेट सर्च करेंगे, ठीक है, और यहाँ पर सिस्टम अपडेट पर क्लिक करेंगे। अगर अपडेट आ रहा होगा तो अपडेट कर लेंगे। कोई सॉफ्टवेयर बग या ग्लिच होगा तो वह फिक्स हो सकता है। फ्रेंड देखिए अगर कोई हार्डवेयर इशू होगा तो फिर आपको जो है सर्विस सेंटर जाना होगा, ठीक है, वही फिक्स कर सकते हैं। तो कभी कभी देखिए ग्लिच हो जाता है, ठीक है, तो अपने फ़ोन को जो है आप रिस्टार्ट करेंगे। अगर सोल्व होना होगा तो हो जाएगा, या फिर आप जो है अपने फ़ोन को अपडेट कर लेंगे, ठीक है। तो यह करके प्रॉब्लम फिक्स हो सकती है। अगर फिर भी ना हो तो फ्रेंड्स आप जो है जैसे कि मेरा वीवो फ़ोन है या आपको जो भी कंपनी का फ़ोन है, तो उनके ऑफिशियल सर्विस सेंटर में जाकर आप एक बार चेक कराइए। वह चेक करके आपको बता देंगे कि क्या प्रॉब्लम है और वह आपकी प्रॉब्लम फिक्स कर देंगे। थैंक यू।